कह रहा पायल की आवाज आ रही है, घर में कोई है, आप देखो। तो उस समय वो भी इतना बड़ा मतलब था नहीं, तो मैंने फिर देखा, मैंने कोई भी नहीं है, कोई नहीं है, तू चुपचाप सो जा। तो क्या था, फिर थोड़ी देर बाद में फिर अगले दिन बोलता मुझसे, कहता पायल की आवाज आ रही थी, मैंने सुनी है, आपने देखा नहीं है, आपने नहीं सुनी। तो फिर उसके बाद में अगले दिन जब इन्हें उठाया मैंने, तो इनकी पायल टूटी हुई मिली। अच्छा। हाँ, और ऐसी जगह से टूटी हुई मिली जहाँ से टूट नहीं सकती पायल। अच्छा। फिर मैं सुनार के पास लेके गई इस पायल को। मैंने कहा तुमने कैसी पायल दी है? ठाकुर जी ने पहनी और 2 दिन में वो टूट भी गई। सबसे बड़ा चेंज तो ये है कि देखिए मेरे जो हस्बैंड है, पहले वो नॉनवेज भी खाते थे और ड्रिंक भी करते थे। जी। तो ये ठाकुर जी के आने की वजह से ही है कि उनका सब छूट गया है। वृंदावन सो वन नहीं, नंद गांव सो गांव, और वंशी वट सो वट नहीं, श्री कृष्ण नाम सो नाम। कुंज बिहारी शहदास सभी को राधे राधे। आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल मेरा वृंदावन पर। इस चैनल के माध्यम से लगातार आप ठाकुर जी के भक्तों का इंटरव्यू देख रहे हैं। इस वक्त मौजूद हूँ मैं नोएडा में, और हमारे साथ ठाकुर जी के एक भक्त जुड़े हुए हैं। उनके पास बड़ी ही सुंदर सुंदर लालाएं और बहुत सारी लीलाएं भी करते हैं। आइएगा बात करेंगे इनसे। राधे राधे। राधे राधे। नाम बताइए सबसे पहले, क्या नाम है आपका? रूपा। और लाला से मिलिए इनके, देखिए 1 लाला, 2 लाला, 3 लाला, 4 लाला। तो सबसे पहले बताइए इन सबके नाम, क्या क्या नाम है इनके? इनका नाम है गोपू, ये है श्याम, और वो है वासु, और ये है लड्डू। ये लाडली और वो श्यामा। अच्छा, तो सबसे पहले शुरुआत कौन से लाला से हुई? सबसे छोटे, और जिन्हें मैं लेकर आई थी ना, वो इस समय उनकी सेवा मेरे पास नहीं है, मेरी भतीजी के पास है। अच्छा। और ये जो लड्डू हैं, इन्हें कोई पीपल के नीचे बैठा गया था इनको? हाँ, अच्छा। इनको। अच्छा। तो फिर मैं ले आई, तो इनका मतलब कलर भी, आइज भी नहीं थी, तो फिर मैंने देखा, तो फिर मैं ले आई इन्हें। अच्छा, इनके बाद फिर कौन से लाला है? फिर ये वासु। वासु है, हाँ, उसके बाद? इन्हें मेरी बिटिया लेकर आई थी अच्छा। वृंदावन से। उसके बाद फिर ये आए गोपू, ये मेरे जन्मदिन पर सबने गिफ्ट किए, तो ये आए। और फिर ये शाम तो आए, मतलब हम लाए नहीं हैं, वो खुद से ही आए हैं। तो बताएं कैसे, क्या लीला हुई ऐसी? इनकी लीला ऐसी है कि जैसे कि मेरा पोशाक का और ठाकुर जी भी विग्रह भी अगर किसी ने सेवा लेनी हो तो मंगाकर उन्हें जी जी। देती थी। तो एक बिहार से हैं जो ठाकुर जी की ड्रेसेस वगैरह मुझसे लेती ही, तो उन्होंने कहा कि दीदी मुझे 14 नंबर के लाला चाहिए, आप मेरे लिए मंगवा दो। तो मैंने कहा मैं आपको नंबर दे देती हूँ, आप डायरेक्ट मंगवा लो। कि नहीं दीदी आप ही मंगवा दो, आपके ऊपर ट्रस्ट है, किसी और के ऊपर ट्रस्ट नहीं है। तो मैंने उनके लिए ये बोल दिया। अब काफ़ी पुराने थे, बातचीत अच्छे से होती थी, तो मैंने मंगवा दिए। अब जब मंगवा दिए तो ये आ गए, फिर मैंने उन्हें फ़ोन किया कि आपके लाला आ गए हैं, तो कह रही कि मेरे हस्बैंड ने मना कर दिया। अच्छा। हाँ, मेरे हस्बैंड ने मना कर दिया है, और अभी नहीं लूँगी, मैं बाद में कभी ले लूँगी। फिर मैंने कहा पहले आपको हस्बैंड से पूछना था, अगर ऐसी बात थी तो पहले हस्बैंड से पूछते। तो फिर ये, अब मेरे पास और भी मूर्तियाँ जैसे मंगाती थी ना, माता रानी की भी सब रखी रहती थी, तो साइड में एक टेबल रहती थी, उस पे रखे रहते थे। तो इन्हें एक दिन यूट्यूब के लिए ही मैंने ड्रेस पहना के 14 नंबर की और शॉर्ट्स बनाई थी। इनका पूरा श्रृंगार किया, और साइड में ही ये टेबल थी, तो उस पे बैठे हुए थे। तो एक दिन बेटा भोग लगा रहा था सबको, तो सबके साथ में उसने भोग इन्हें भी लगा दिया। और फिर हाँ, जब उसने भोग लगा दिया, उसे एकदम से याद आया कि ये तो सेवा में ही नहीं है। तो फिर वो मेरे पास आया, मम्मी मेरे से गलती से ना ठाकुर उन्हें भोग लग गया, वो जो किसी और के लिए आए थे। तो मैंने सोचा चलो कोई बात नहीं, इतना हुआ है, मैंने कहा चल कोई बात नहीं, इतना वहीं पर छोड़ दिया। फिर अगले दिन जब सुबह मैं उठी, सर्दियों के दिन थे, मैंने कंबल इन्हें उड़ाकर, हस्बैंड ने सुला दिया था, तो मैंने कंबल उतारा, तो ये सबके बीच में सो रहे थे। अच्छा। हाँ, ये सबके बीच में सो रहे, और जब मैंने देखा तो मेरे रोंगटे खड़े। सुबह फिर जब मैंने देखा, कंबल उतारा, तो भाई देखते ही मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। फिर मैंने ना कुछ भी, मैंने उन्हें उठाया भी नहीं, और सीधे हस्बैंड के पास दी कि आपने ये क्या किया, क्योंकि उन्होंने रात में सुलाया था। कह रहे मैंने क्या किया, मैंने कहा आओ आकर देखो। तो उन्होंने आकर देखा, मैंने कहा देखो। फिर कह रहे कि मैंने नहीं सुलाया। मैंने कहा आपने सुला दिया है। तो कह रहे फिर मेरे ध्यान नहीं रहा, और गलती से मैंने इन्हें सुला दिया, क्योंकि उन्होंने
बता रही हूँ कि मैंने शॉर्ट्स बनाई थी, तो इसी वजह से उन्होंने पोशाक पहनी हुई थी, तो पोशाक के चक्कर में इन्होंने उन्हें भी मुकुट उतार कर उन्हें भी सुला दिया। और फिर मुझसे बोले कि अब ये सो गए हैं, ये जबरदस्ती की इन्होंने भोग भी ले लिया बेटे से, और अभी इन्होंने शयन भी कर लिया, तो अब इन्हें फिर सेवा में ही रख लो। तो ऐसे उनकी सेवा में आए हैं वो। और ये सबसे हमारे सुंदर लाला, इतने बड़े लाला, इनका कैसे आना हुआ और कैसे आपके मन में आया क्या इतने बड़े लाला लेने चाहिए? ये मेरा जन्मदिन था, 17 मार्च को जन्मदिन होता है, तो जन्मदिन वाले दिन ही ये हमारे घर पर आए हैं। अच्छा। हाँ, तो इनका जन्मदिन मेरे साथ ही होता है। और जिनसे मैं विग्रह मंगाती थी ना, तो उन्होंने किसी के लिए तैयार कराए थे, तो मुझसे कहा कि दीदी एक लाला बहुत बड़े हैं, तैयार हुए हैं। मैंने कहा नहीं, अभी मन नहीं है। कह रहे देख लो, बहुत अच्छे हैं। फिर देखिए, तो मैंने कहा हाँ बहुत अच्छे हैं। मैंने हस्बैंड से पूछा, कह रहे पहले ही सेवा है। तो क्योंकि 3 लाला मेरे पास पहले भी थे, वासु थे और लड्डू थे, और जो मैं बता रही हूँ भतीजी को दिए हैं वो थे। तो फिर कह रहे सेवा कर लोगे? मैंने कहा हाँ। तो तब कह रहे ठीक है फिर मंगा लो। तो फिर उन्होंने मुझे ये दिलाए। तो ये 6 साल की होगी। हाँ, ये 6 साल के हो गए। तो सबसे पहले तो आप ये बताइए ठाकुर जी से जर्नी आपकी कैसे स्टार्ट हुई? ठाकुर जी से कैसे जुड़े आप? बचपन से ही पूजा ठाकुर जी की कर रहे हो या वृंदावन वगैरह से लगाव बचपन कब हुआ? से तो मैं सेवा करती थी, मैं शंकर जी की करती थी। हाँ, मैं शादी से पहले भी जो पूजा करती थी, मैं शंकर जी की करती थी। ये तो शादी के बाद, मतलब मेरे ससुर जी हैं, उनका वृंदावन में बहुत ज़्यादा था। वो हफ्ते में 10 दिन में वो वृंदावन चले जाते थे, 2-3 दिन के लिए उन्हें वहीं पर जाना और रह कर आना। तो ये तो उनकी वजह से है। और देखो हमारे वृंदावन में कहते हैं जब महादेव खुश होते हैं जब ठाकुर जी की भक्ति देते हैं, बिल्कुल, क्योंकि महादेव अगर आप पे प्रसन्न होंगे ना तो सबसे पहले वो आपको ठाकुर जी की भक्ति बिल्कुल। तो बस वही हुआ है। हाँ। और ठाकुर जी आपके जीवन में जब से आए, लाइफ में क्या-क्या चेंजेस आए कुछ उसके बारे में? ठाकुर जी जब से जीवन में आया, तो तब से ये सोचिए कि चेंज ही है, और ये नहीं कहूँगी कि बुरा है, बहुत अच्छा चेंज है। सबसे बड़ा चेंज तो ये है कि देखिए मेरे जो हस्बैंड है, पहले वो नॉनवेज भी खाते थे और कार से भैया ड्रिंक भी करते थे। जी, तो ये ठाकुर जी के आने की वजह से ही है कि उनका सब छूट गया है। क्या बात। और हाँ, उनसे मैंने मतलब हमने कहा तो नहीं माने, बच्चे ही बोलते थे कि लेकिन नहीं माने। लेकिन जब दादा वो कहते हैं ना कि जब कोई सहारा ना मिले तो इनका सहारा होता है, तो फिर इन्हीं से अर्जी लगाई कि मैं आप ही के भरोसे हूँ और ये काम आप ही को कराना है। कितने साल हो गए छोड़े हुए? उन्हें 4-5 साल हो गए। अच्छा, हाँ, तब से बिल्कुल तब से बिल्कुल बंद है। एक दिन हम गए थे, वृंदावन गए थे, तो मेरे ही एक जो पोशाक मंगाते हैं, बहुत अच्छे हैं, तो उन्होंने कथा कराई थी वहाँ पर। तो उसके लिए उन्होंने इनविटेशन दिया था, तो मैं और हस्बैंड हम दोनों गए थे साथ में। तो उस दिन उन्होंने वो कथा सुनी, और उस दिन उन्होंने कहा कि आज मुझे तुम तुलसी माला पहना दो। अच्छा। हाँ, तो फिर हम बांके बिहारी के दर्शन करके आ रहे थे, उन्हें फिर माला पहना दी, और उसके बाद में आज तक मतलब मेरे साथ-साथ वो पूरे से। क्या बात है, बहुत सुंदर। और ठाकुर जी देखिए इतनी सेवा आप करते हैं, कोई ठाकुर जी की लीला जो आपके साथ घटित हुई हो, जो आप शेयर करना चाहें? लीला तो एक तो मैं यही बता रही हूँ कि देखो ये जी, खुद से ही आए हैं। और एक लीला ऐसी भी है कि जब ठाकुर जी हमारे वो हरियाली तीज होती है ना, जी। तो हरियाली तीज में मैं इनका पूरा 1 महीने के लिए झूला लगाती हूँ। अच्छा, हाँ, तो मैंने एक बार झूला लगाया इनका, और सेवा में जैसे जल भर के रख देती हूँ, जैसे अभी आपके पीछे ही रखा हुआ है, जल भर के रख देती हूँ। तो जल सारा नीचे गिरा हुआ, अच्छा। गर्मी बहुत होती है, जी, जी। पूरा जल नीचे गिरा हुआ, लेकिन बर्तन जो था वो सीधा ही था। अब मैंने पूछा सबसे कि किसी से जल गिरा, तो सबने मना कर दिया, और जल पूरा सारे कपड़े गीले, सबके कपड़े गीले, और उसमें जल नहीं था। और भाई फिर क्या ही होगा, जल नहीं था, तो उन्होंने खुद ही जल गिराया है। उन्हें गर्मी लग रही थी ज्यादा, मैंने कहा वो हुआ भी इसलिए कि किसी ने पंखा बंद कर दिया था। अच्छा, हाँ, तो कहते हैं जिसके घर में लाला होते हैं और सच्चे दिल से जो सेवा करता है, हाँ, वहाँ ठाकुर जी लीला ज़रूर करते हैं। बिल्कुल। किस रूप में सेवा करते हैं? क्या मानते हैं ठाकुर जी? ये तो देखिए, इन्हें तो लाला ही है, और
इनकी सखी रूप में करती हूँ। अच्छा अच्छा। हाँ, इनकी भी सखी रूप में करती हूँ और हमारी जो युगल जोड़ी है उनकी भी मैं सखी रूप में। इधर भी आप दर्शन करिए, देखिए हाँ। कितनी सुंदर सरकार विराजमान है। ये सरकार कब आई? ये आए हैं 2018 में। 2018। हाँ जी। सेवा कैसे रहती है? आप क्या-क्या सेवा करते हैं? दिनचर्या क्या रहता है ठाकुर जी की सेवा में? ठाकुर जी की सुबह-सुबह तो देखिए स्नान करके पहले मैं खाना बनाती हूँ, तो जब तक खाना बनता है, फिर उसके बाद में आकर कभी ऐसा होता है कि हस्बैंड यहाँ की पूजा कर लेते हैं, तो इनका स्नान मैं ही कराती हूँ। बाकी पूजा तो वो कर लेते हैं, इनका स्नान मैं ही कराती हूँ। फिर मैं खाना बनाने के बाद में इनका स्नान कराती हूँ, स्नान कराने के बाद उससे पहले वो पूजा कर लेके इनका दूध का भोग लगा देते हैं। फिर मैं जब इन्हें स्नान कराती हूँ, इनके लिए अलग से नाश्ता बनाती हूँ। अच्छा। सारे हाँ, फिर इनके नाश्ते में कभी कुछ बना दी, कभी इनका मीठे का मन है, कभी क्या पसंद है सबसे ज़्यादा ठाकुर जी को? सबसे ज़्यादा उन्हें मीठा पसंद है। अच्छा। हाँ, मैक्सिमम उन्हें मीठा पसंद है। कभी हलवा बनता है, कभी लड्डू, कभी बेसन के, कभी आटे के, कभी चूरमा। अच्छा। हाँ, क्या? कब-कब जाना होता है आपको? वृंदावन मैक्सिमम 1 मंथ में चक्कर लग जाता है। लेकिन अभी जैसे-जैसे जन्माष्टमी का काम चल रहा है, तो थोड़ा कम जाना होगा क्योंकि जैसे-जैसे ऑर्डर आते हैं, बढ़ते जाते वो सारा हैं। ठाकुर जी की आप बनाते हैं। कब से सेवा ये ये आपके ना जब हमारी युगल जोड़ी आई थी ना, पहले जब मैंने यूट्यूब चैनल शुरू किया था ना अपना, तो उस समय मैं अपने मतलब पोशाक बनाना अच्छा। सिखाती थी। तो सिखाने के उससे मैंने चैनल शुरू कर दिया था कि घर में खाली बैठ के क्या करूँ, जी। तो मैंने इसीलिए चैनल बना लिया था। तो फिर जब युगल जोड़ी आई, मैंने उनके लिए पोशाक बनाई और तो सबने देख कर कहा कि हमें भी चाहिए। तो मैंने कहा मैंने ना पोशाक बनाना सिखाना भी इसीलिए शुरू किया था। तो लेकिन कहते हैं कि नहीं, हमें सिलाई ही नहीं आती है, आप हमें बनाकर दीजिए। अच्छा। हाँ, जो भी ठाकुर जी की सेवा होगी हम देंगे। मैंने कहा नहीं, नहीं, मैं ये सब काम नहीं करती हूँ। शुरू में मैंने बहुत भक्तों को मना भी किया, लेकिन नहीं दीदी, हमें आपसे ही पोशाक पहनानी है। पता नहीं क्यों हमारे ठाकुर जी बोल रहे हैं कि आपके हाथ की ही पोशाक पहननी है। अच्छा। तो इस तरह से मेरा पोशाक बनाने का काम शुरू हुआ। ये जर्नी शुरू हुई। कितने साल हो गए? ये 6 साल हो गए थे आए हुए। तो तभी खुद ही बनाते हो आप हाँ। सारी पोशाकें हाँ और हर जगह जाती है? जी। हाँ, और ये सारी पोशाक यूएस आपने बनाई है? अच्छा। पोशाक यूएसए तक गई। अच्छा। हाँ जी, और ये सारी पोशाक वगैरह सब आपने बिल्कुल। बनाई है? हाँ जी। क्या बात है, बहुत सुंदर। तो आपको नंबर भी दे देंगे, जिसको इतनी सुंदर-सुंदर पोशाक चाहिए हो। यूट्यूब चैनल किस नाम से आपका? कृष्ण दीवानी रूपा। कृष्ण दीवानी रूपा। हाँ जी। अच्छा। और कोई लीला ठाकुर जी की? ठाकुर जी की एक लीला है कि रात को मैंने जो हमारे ठाकुर जी है ना, उनके लिए पायल बनवाई थी। ये वाले? हाँ, और तभी नई-नई पायल इनकी बनवाई थी। तो रात को बेटे ने सुला दिया, 2 ढाई बजे उठकर आ रहा है मेरे कमरे में, मम्मी मुझे डर लग रहा है। मैंने कहा क्यों, क्या हुआ? कह रहा पायल की आवाज़ आ रही है। अच्छा। बच्चा जब रात को इधर-उधर होता है। कह रहा पायल की आवाज़ आ रही है, घर में कोई है, आप देखो। तो उस समय वो भी इतना बड़ा मतलब था नहीं, तो मैंने फिर देखा, मैंने कोई भी नहीं है, कोई नहीं है, तू चुपचाप सो जा। तो क्या था, फिर थोड़ी देर बाद में फिर अगले दिन बोलता मुझसे, कहता पायल की आवाज़ आ रही थी, मैंने सुनी है, आपने देखा नहीं है, आपने नहीं सुनी। तो फिर उसके बाद में अगले दिन जब इन्हें उठाया मैंने, तो इनकी पायल टूटी हुई मिली। अच्छा। हाँ, और ऐसी जगह से टूटी हुई मिली जहाँ से टूट नहीं सकती पायल। अच्छा। फिर मैं सुनार के पास लेके गई उस पायल को। हुँ। मैंने कहा तुमने कैसी पायल दी है? ठाकुर जी ने पहनी और 2 दिन में वो टूट भी गई। तो सुनार भी मतलब हमारे काफ़ी जानने वाले हैं, सालों से उन्हीं के पास आना है कि भाभी यहाँ से पायल टूट ही नहीं सकती। जिस जगह से पायल टूटी है ना, इस जगह से पायल कभी ऐसे नहीं टूटेगी। तो ये तो आपके ठाकुर जी की लीला है। नटखट है कुछ लग नटखट हाँ, हाँ। तो उन्हें पता नहीं क्यों उन्होंने तोड़ी है। तो फिर उन्होंने मुझसे कहा कि ये पायल मुझे दे दो, मैं रख लेता हूँ। अच्छा। इसके बदले में आपको नई बना कर दे दूँगा। मैंने कहा नहीं, वो ये ये ठाकुर पायल जी ने लीला अरे ये ठाकुर जी ने लीला करी हुई है, ये मेरे पास ही रहेगी। वृंदावन जब जाते हैं वहाँ कैसा आनंद आता है? कैसी अनुभूति होती है वृंदावन जाकर? वृंदावन में ठाकुर जी की ऐसी कृपा है कि इन्हीं की कृपा से एक इन्होंने थोड़ी-सी जगह बना दी है। अच्छा, क्या बात! हाँ, तो फ्लैट है वहाँ पर, तो जब जाते हैं तो वहाँ से आने का मन नहीं करता है। और उससे भी बड़ी कृपा ये है कि मैं बहुत टाइम से चाहती थी कि वृंदावन में थोड़ी-सी ज़मीन ले लूँ, हुँ। लेकिन वृंदावन में नहीं ले पाए। लेकिन वो कहते हैं ना कि
व्यायाम करना में होते हैं, तो उन्होंने बरसाने में ज़मीन दिलाई। क्या हुआ? तो पहले हमने बरसाने में ज़मीन ली थी, तो बरसाने में है अभी 100 गज ज़मीन है। और उसके बाद में फिर ठाकुर जी की लीला ऐसी हुई कि 1 डेढ़ साल बाद ही वृंदावन। उस श्री जी के पास मिल गए ना, तो ठाकुर जी को दिलवानी थी। बिल्कुल, कहते हैं ना 100% लोग जो वृंदावन जाते हैं उसमें 10% जो बरसाने जाते जो हैं, बरसाने जाते हैं। और जब बरसाने से आते हैं तो ठाकुर जी खुद इंतजार करते हैं बिल्कुल। मेरे श्री जी के हाँ। पास से आए। और हम हमेशा जाते हैं तो हम पहले बरसाना जाते हैं, फिर वृंदावन जाते हैं। ऐसे ही करना चाहिए, क्योंकि जब श्री जी के पास जाओगे ना तो ठाकुर जी आपका इंतजार करते हैं। ले जाके जाओगे तो ठाकुर जी अच्छा ठीक है आ गया आपके। क्या बात है, बहुत सुंदर। हम पहले बरसाना ही जाते हैं, और अब तो ये भी हो गया ना कि थोड़ा-सा जगह से लगाव हो गया, तो बरसाना दर्शन करते हैं, वहाँ पर होकर फिर तब वृंदावन जाते हैं। वहाँ की कोई लीला, कोई अनुभूति सब कहाँ जाते हैं वृंदावन में आप ज़्यादातर? वृंदावन में बिहारी जी और राधा वल्लभ, राधा रमन जी, हाँ। और सबसे पहले तो हम बरसाना ही जाते हैं, श्री जी के पास। हाँ, श्री जी के पास। फिर मैं बस यही जाते हैं, इस्कॉन मंदिर वगैरह चले जाते हैं कभी-कभार। बट क्या बहुत सुंदर। तो देखो कितने सुंदर सुंदर लाला हैं, और सबसे सुंदर देखो कितने सुंदर इनका श्रृंगार वगैरह। इनका श्रृंगार हमारी गुड़िया ने किया है। अच्छा, हाँ। क्या बात है, बहुत सुंदर। और आप वीडियो में बहुत छोटे लग रहे होंगे क्योंकि, लेकिन ये 21 नंबर से भी बड़े लाला है, कम से कम 26 नंबर के लाला है। और बहुत टाइम बाद मैंने ऐसे लाला देखे हैं, मैंने वृंदावन में भी ऐसे लाला नहीं देखे। क्या बात है, बहुत सुंदर। ये लाला ना एक जिनके थ्रू ये आए हैं, तो कहते हैं कि ये तब तक दूसरे ही बने थे। एक फॉरेनर थी कोई जिन्होंने बनवाए थे, अच्छा उसके बाद फिर ये दूसरे बने। अच्छा, अब पर सारी ठाकुर जी की पोशाक बनती हैं, ये सारा रूम पोशाक ठाकुर जी के बिल्कुल। बनाने का है। अच्छा ये आज ही रेडी हुआ है, अच्छा, और ये 10 नंबर के लाला की है। 10 नंबर के लाला के। क्या बात है, बहुत सुंदर। और ये जैसे गर्मियाँ चल रही हैं तो कंफर्टेबल चाहिए, ये क्या बात है, बहुत सुंदर। ये फैंसी में है, ये कंफर्टेबल तो देखिए गर्मियों के लिए। सारा, देखिए सारी बड़ी बिगड़े की भी सबकी पोशाक बन सकती है। बिल्कुल, बाकी बिहारी तक की पोशाक बना के भेजी है। बिहारी जी। बिहारी जी ने पोशाक धारण की हुई है। अच्छा, क्या बात है जो मेरे यूट्यूब चैनल पे जो थंबनेल लगा हुआ है, वो लगा हुआ है, जी। तो वो बिहारी जी ने पोशाक धारण की थी। अच्छा, साइज वगैरह आपको दे दिया था उन्होंने हाँ, पोशाक का। साइज मैं लेकर आई थी, क्या बात। गई थी। तो बिहारी जी की पोशाक भी अगर किसी को बनवानी हो तो बनवा सकता है। बिल्कुल। और और यहाँ तक कि गोपेश्वर महादेव हैं, जी, उनका भी एक बार ऐसे ही अचानक फोन आया, तो कि हमें गोपेश्वर महादेव के लिए मुकुट चाहिए। उन्हें मुकुट पहनाते होंगे ना, तो मैंने कहा ठीक है, तो कितने का है? मुझे भाई ये तो मेरी सेवा है, मैं उसके क्या सही बात। हाँ, उसके कुछ नहीं, मैं बनाकर भेज दूंगी। फिर मैंने बनाए और बेटे के हाथ में से। देखिए बहुत किस्मत वाले हैं कि ठाकुर जी ने आपके हाथ की पोशाक भी पहनी है। और आप भी ऑर्डर कर सकते हैं, नंबर आपको दे दिया जाएगा, आप कांटेक्ट कर सकते हैं, चैनल जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं। सभी को राधे श्याम। तो बहुत ही आनंद आया और बहुत अच्छा लगा आपके ठाकुर जी से मिलके। और एक बार अपना यूट्यूब का बता दें, किस नाम से है? मेरा यूट्यूब चैनल है कृष्ण दीवानी रूपा। और यदि आपने ठाकुर जी की पोशाक बनवानी हो सेवा के लिए, तो उस पे आपको पोशाक के डिज़ाइन भी मिल जाएंगे, और आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। जी, देखिए बहुत सुंदर सुंदर, देखिए सबके पास आजकल लाला होते हैं और बहुत सुंदर सुंदर लोग पोशाक ढूंढते हैं। और देखिए हाथों से बनाए हुए कितनी सुंदर सुंदर पोशाक हैं। तो आप जाके फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। सभी को कुंज बिहारी शेरदास राधे राधे। राधे राधे।